होते ही रेशम नगरी में चहल पहल शुरू हो गई। गलियों में रंगीन कपड़े टंगे थे, दुकानों के आगे फूलों की लड़ियां झूल रही थी और हर तरफ हंसी मजाक की आवाजें थी। राजकुमारी यूरिन जब महल से बाहर आई तो उसकी गुलाबी परतों वाली ड्रेस धूप में चमक उठी। लोग रुक रुक कर उसे देखने लगे, जैसे कोई परी कथा सामने चल रही हो। फूलों के चौक में असली जश्न था। कारीगर अपने रंगीन सामान सजा रहे थे, बच्चे इधर उधर दौड़ते हुए खेल रहे थे और लोग आपस में बातें करते हुए खुशियां बांट रहे थे। यूरिन अपनी सखी लेडी सुआ के साथ भीड़ में आगे बढ़ी।